वालेकुम एवरीवन। मैं आज आपको बताने वाला हूँ कि जो मैप सेंसर है वो मैप सेंसर का लोकेशन क्या है। मुझे बहुत सारे कमेंट आए हुए थे कि मैप सेंसर का लोकेशन क्या है बताने के लिए। तो ये गाइज ये मैप सेंसर है। ये जो इंजन के बैक साइड में लगा हुआ है ये इनलेट मैनिफोल्ड है गाइज। ये इनलेट मैनिफोल्ड है और इनलेट मैनिफोल्ड को मैप सेंसर लगा हुआ होता है। ये देखिए गाइज ये जो है ये मैप सेंसर है। और गाइज इसे मैप सेंसर खोलने के लिए हमें सबसे पहले तो गाड़ी के जो बैक साइड के दोनों सीट है वो दोनों सीट खोलना पड़ता है। ये देखिए गाइस जैसे मैंने खोला हुआ है। ये दोनों सीट खोलने के बाद में ये बैक साइड में कवर होता है। बहुत सारे गाड़ियों को ये देखिए गाइस बहुत सारे गाड़ियों को मतलब बोल्ट में फिट होता है। और ये जो है अभी ये देखिए गाइस इस गाड़ी को फाइबर का दिया हुआ है। इसे सिर्फ हमें कटाना है। ये देखिए गाइस प्रेस लॉक होता है। ये देखिए ये जो ये कवर है प्रेस लॉक होता है। तो ये देखिए गाइस कवर खोलने के बाद जो ये आपको दिख रहा है ये मैप सेंसर है। ये देखिए गाइस ये इनलेट मैनिफोल्ड है गाइस। और इनलेट मैनिफोल्ड के ऊपर लगा हुआ है मैप सेंसर। ये देखिए गाइस ये इनलेट मैनिफोल्ड है और ये मैप सेंसर है। ये मैप सेंसर का लोकेशन है गाइस। और इसे खोलने के लिए ये जो स्क्रू होता है ये स्क्रू खोलने के बाद मैप सेंसर निकलता है। ये देखिए गाइस